दोस्तों आप देख सकते हैं हमने अपना टोचन किंग तो ये रहा है और अपना स्वराज ये रहा। तो हमने इसको तैयार कर लिया है, थोड़ा सा रह रहा है अभी इसमें काम। तो अब इसे बनाने खातर भाई इनमें सरों में फर लग रहा, बस इसका रह रहा भाई। देखो दिखा दो तुम अभी, ये हमारा न्यू हॉलैंड 3630। तो मतलब है तो बड़ा बिग वर्जन है। देखो जी किक करो जी, कोई बात नहीं। इन तीनों का हम रैंप टेस्ट करेंगे जी। देख लो रैंप, देख लो कितना ऊंचा जाएगा। तो इसकी फुल वीडियो हमने बना रखी जी, जाकर हमारी आईडी पर देखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में लिखा है जी, नीचे देख लो, चेक कर लो भाई। तो लाइक करो शॉर्ट्स को और ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करो भाई, अपने भाई को सपोर्ट करो भाई। ठीक है भाई, बाय बाय भाई।